हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो हम बात करेंगे, अगर आपके पास है Vivo T3X 5G और इसमें आपको अगर अपनी रिंगटोन चेंज करनी हो तो कैसे करेंगे। आपको रिंगटोन कोई भी सेट करनी है, कोई सॉन्ग्स अपने फ़ोन में रिंगटोन पे सेट करना हो तो कैसे करेंगे। तो इसके लिए आपको फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है अपनी फ़ोन के अंदर साउंड एंड वाइब्रेशन में। इसमें जाने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है, तो यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाती है सिम 1 फ़ोन रिंगटोन, सिम 2 फ़ोन रिंगटोन। अलग अलग आपको रिंगटोन देखने के लिए मिल जाती हैं। तो जो भी आपको चाहिए वो आप यहाँ से सारी रिंगटोन देखने को मिल जाती हैं। अलग अलग आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अगर आपको फ़ोन की रिंगटोन चाहिए तो कस्टम रिंगटोन पे क्लिक करके आप अपनी फ़ोन में जो भी रिंगटोन होंगी वो सारी आप यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप कोई भी रिंगटोन अपनी फ़ोन में सेट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें।